हेलो फ्रेंड्स, आम ओडिशा को स्वागत करी आरंभ करुच्ची आज गोटे नुआ वीडियो जोटा कि साउथ ईस्ट सेंट्रल रेलवे बाहर रिक्रुटमेंट एप्रेंटिस वैकेंसी बाहर टोटाल 1044 वैकेंसी रही डिटेल्स या विषय में देखा केवे कौन एप्लाय हम ए लास्ट डेट रोचे एप्लिकेशन फी केते कौन रही मोर एग्जामिनेशन केवे कौन हम क्वालिफिकेशन कौन मांगी डिटेल्स ए वीडियो आम सबकि देखा से भिडियोटी को लास्ट पर्यटन देखापी चेष्टा करूँ सबकि जानीपारे। जदि आम ओडिशा यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ताले प्रथम आम ओडिशा यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करी पाखे थिबा बेल आइकन टी दबा दिंतु जहाँद्वारा जेकोसी जॉब रिलेटेड नोटिफिकेशन पाइपर। देखु साउथ ईस्ट सेंट्रल रेलवे नोटिफिकेशन बाहर ऑल इंडिया कैंडिडेट मैंने एप्लाय करेंगे बोथ मेल एंड फीमेल एप्लाय करेंगे। पोस्ट नेम हूँ एप्रेंटिस पोस्ट टोटाल वैकेंसी रही 1044 फॉर्म टी ऑनलाइन मोड रे एप्लाय हम फॉर्म टी ऑनलाइन मोड रे एप्लाय हम ए स्टार्टिंग डेट रही 7 मई 2022 रु आरंभ हो 3 जून 2022 रे शेष हो। वेबसाइट हूँ secret.indianrailway.gov.in। एप्लिकेशन फी ओबीसी जनरल एंड ओबीसी कैंडिडेट मान रही 100 टंका। SC ST PWD फीमेल कैंडिडेट कौन एप्लिकेशन फी देवाई पड़ो ना। जदि आम एज लिमिट कथा देखा एज लिमिट रखी एज 1 मई 2022 सुधा 15 वर्ष होता दरकार। मिनिमम एज मैक्सिमम एज 24 वर्ष। एज रिलैक्सेशन अच्छी SC ST OBC कैंडिडेट मानी ए सैलरी रही पर मंथ 7,000 टू 12,000 पर मंथ। एजुकेशन क्वालिफिकेशन मांगी कैंडिडेट मस्ट हैव पास 10th और +2 विथ ITI रिलेवेंट ट्रेड रिकॉग्नाइजेशन बोर्ड और यूनिवर्सिटी। एजुकेशन क्वालिफिकेशन मांगी 10th प्लस ITI। एप्लिकेशन स्टार्टिंग डेट 7 मई एंड डेट 3 जून। यह डिटेल्स भिडियोटी किपरि कौन फॉर्म टी एप्लाय करेंगे ऑनलाइन ले आ गोटे भिडियो करवा। जदि भिडियोटी भल लगुच लाइक करूँ, शेयर करूँ, सब्सक्राइब करने भूलु नहीं।